नहीं, उस लड़की के पीछे उसके फैमिली, उसकी माँ, उसकी बड़ी सिस्टर, ये जो दो अग्नि तत्व के जो प्लैनेट है जो उसको भड़का रहे कि तुम ऐसा करो, क्योंकि बहुत ही मिडिल क्लास मिडिल लेवल से आई हुई लड़की थी, अपना खुद का दिमाग इस्तेमाल नहीं करती थी, क्योंकि उसकी राशि थी कर्क, मीन लग्न, ड्वेल माइंड, मीन लग्न में, हाँ राहु, राहु जब लग्न में होता है वो हमेशा किसी न किसी गलत प्रभाव में जल्दी आ जाता है। सेकंड, गुरु उसका नीच का था, गुरु यानी ज्ञान का कारक, उसे कम से कम ये तो ज्ञान चाहिए था कि मैं जिस परिवार में, वो करोड़पति, इतने बड़े अच्छे पोजीशन में लोग हैं, आज नहीं तो कल मेरे बच्चे का और मेरा भला ही होने वाला है, बुरा तो नहीं, लेकिन मैं अपने फैमिली के चक्कर में कितने हद तक आ सकती हूँ, उसने वो सोचा नहीं। क्यों? क्योंकि उसका गुरु तत्व ही नीच का था। लाभ स्थान में एक नियम है, लाभ स्थान में गुरु अगर बैठा है नीच का, जिस स्थान में बैठा है उसको वो नष्ट कर देता है, मिलने वाला बेनिफिट खत्म कर देता है। तो उसकी शादीशुदा लाइफ डिस्टर्ब इसलिए रही क्योंकि शुक्र भी केतु के साथ था, और शुक्र कन्या राशि में नीच का फल देता है ना। तो इतना अच्छा परिवार मिलने के बाद, शुक्र केतु के साथ रहने के बाद, उसका पारिवारिक सुख नष्ट हो गया, पति से मिलने वाला सुख नष्ट हो गया, उससे मिलने वाली प्रॉपर्टी नष्ट हो गई। ये लोग 2007 में शादी कर चुके थे, 2009 में सेपरेशन हो गया। लड़की को सिर्फ 1.5 लाख ये मिला, क्या कहते हैं हम लोग, नुकसान भरपाई सिर्फ 1.5 लाख मिली, जहां पे उसने 70 लाख को मांगने की कोशिश की लालच में आके। तो देखो, दूसरे के कहने पे, इसलिए मैं कहती हूँ कि हमारे कुंडली के अंदर जो 12 खाने होते हैं, 12 खानों में हम खुद, हमारे माँ पिता, हमारे भाई, हमारे फ्रेंड्स और हमारे कुछ ऐसे सर्कल्स जहां से हम लोग गाइडलाइन लेते हैं, अगर ये हमारे जिंदगी में एक कुंडली के अंदर सही तरीके से नहीं मिले तो हम लोग कहां से कहां तक फेंक सकते हैं, हमारी जिंदगी कहां से कहां किसी हद में आके गिर सकती है। तो 12 राशि, 12 ग्रह या 27 नक्षत्र बुरे नहीं होते, बुरे होते हम और आप, हमारे और आपके संस्कार, अपना समय जो हम निर्धारित करते हैं। राशि ग्रह निर्धारित नहीं करते, हम तो इनको पढ़ सकते हैं, हम लोग तो इनको जान सकते कि बच भी सकते, लेकिन फिर भी हमारी इच्छाएं, हमारी वासनाएं, हमारी ईर्ष्या, हमारी जिद इन ग्रहों के ऊपर भी इतनी भारी हो जाती है कि आदमी सोच समझने की क्षमता ही भूल जाता है। मेरे पास और एक ऐसा केस था कि बचपन से अपने माँ पिता से अलग रह चुका एक बच्चा, बहुत स्ट्रगलफुल जिंदगी जी उसने। एक मामा था उसका, जहां पे वो किराने की दुकान में पुड़िया बांधने की काम करता था, चोरी चोरी खा के पुड़िया बांध के जिंदगी उसने बिता दी बचपन से, स्ट्रगलफुल। और स्कूल में जाके चोरी से खाना, चोरी से पढ़ाई करना, क्योंकि कोई प्यार ही देने वाला नहीं था, ये काम कर, वो काम कर, ये टॉर्चर, वो टॉर्चर, बचपन से टॉर्चर रहता हुआ वो बच्चा बढ़ता रहा। उसके ऊपर क्या संस्कार गए बचपन से, किसने प्यार नहीं दिया, किसने अपनापन नहीं दिया। अगर खाना भी खाएगा तो जल्दी जल्दी खाएगा, क्योंकि अभी कोई बुलाएगा काम के लिए। फर्स्ट, झूठ बोलने की आदत क्यों लगी? क्योंकि सच बोलने से मिलेगा नहीं, झूठ बोलने से तो मिलता है। साइकोलॉजिकल इफेक्ट उसके माइंड पे बचपन से प्लैनेट ने शुरू कर दिया। जैसे वो बच्चा बड़ा हो गया 20-22 साल में, उसे लगा मुझे हायर एजुकेशन लेना चाहिए और मामा के साथ रहूंगा तो होगा नहीं, तो उसने मामा के घर से भाग दी, एक होटल में काम कर लिया जहां पे वो मैनेजर की ड्यूटी करता था। नाइट में मैनेजर का काम करके दिन भर वो मेडिकल, तब उस वक्त इतना पैसा खर्च नहीं करना पड़ता था एजुकेशन के लिए, उस वक्त उसने होम्योपैथी की डिग्री हासिल की। होम्योपैथी डॉक्टर बनने के बाद नागपुर से वो बॉम्बे आ गया। बॉम्बे में कोई उसका रिश्तेदार नहीं, शुरू से, मतलब हम लोग कहते हैं कि जीरो से सब खड़ा करना है, सारे कॉन्टैक्ट्स, लोगों के साथ घूमना है, फिरना है, जगह अपनी हासिल करनी है। किसी न किसी से कांटेक्ट होने का, जैसे आप जैसे सीनियर लोग हैं, किसी को दया आ गई, अरे इतना अच्छा डॉक्टर, इसको हेल्प करनी चाहिए, किसी ने हेल्प कर दी, वो जगह ली, उसने अपना डिस्पेंसरी स्टार्ट कर दिया, पेशेंट आने लगे, उसके सपने खुलने लगे, अब मुझे शादी करनी चाहिए, लव मैरिज हो गई, शादी भी कर ली, शादी के बाद और प्रोग्रेस हो गई। लेकिन जैसे उसके फ्रेंड सर्कल उसके आसपास आने लगे, उसने प्रैक्टिस पे ध्यान देना कम कर दिया, प्रैक्टिस धीरे धीरे कम हो गई। सेंट्रल गवर्नमेंट में उसने जॉब कर लिया, किसी के पहचान से उसको वहां पे भी जॉब मिला, लेकिन उसने वहां पे भी अपने प्लैनेटरी सिस्टम की वजह से, उसका शनि बहुत बिगड़ा हुआ था, किसी से बिना पूछे उसने रिजाइन दे दी, वो नौकरी भी छोड़ दी
और प्राइवेट प्रैक्टिस में आ गया, जहां पे वो सिर्फ इसका सोशली काम, इसका काम करना है, उसका काम करना है, सिर्फ उसको पॉलिटिकली लोगों के बीच रहकर जो आदत पड़ चुकी थी, बड़े बड़े लोगों की बड़ी बड़ी बातें सुन के बड़ी बड़ी झूठी बातें करना, काम करना, किसी से 5-10 हजार मिल गया चल जाता है। तो प्रैक्टिस में एक जगह बैठ के काम करना उसकी फितरत ही नहीं। कभी बैठा भी हो प्रैक्टिस के लिए तो 10-15 मिनट पेशेंट देखेगा, और पेशेंट नहीं है तो कुर्सी छोड़ के भाग जाएगा। शनि बहुत ही नीच का था, शनि तत्व अच्छा नहीं, कभी आज तक वो आदमी बैठ के प्रैक्टिस करेगा, इम्पॉसिबल। सेकंड, उसने मोबाइल वैन जो होती है, मोबाइल वैन बॉम्बे में फर्स्ट टाइम निकालने वाला एक ही आदमी था, वो डॉक्टर, जिसका मैं नाम नहीं लेना चाहती, लेकिन वाकई होम्योपैथी को उसने बहुत ऊंचे लेवल पे लाया, स्ट्रगल टाइम में भी। सोशली नेचर अच्छा था, किसी को फंसाने का, चीट करने का। हा? ये मेरे ख्याल से अभी उनका 57 एज है, 10 माइनस कर दो, 35 से लेके 47 तक उन्होंने बहुत ही कमाया मोबाइल वैन में। बस उस बीच में मोबाइल वैन, 10 मोबाइल वैन चलते थे, 10 ड्राइवर थे उनके मोबाइल वैन पे काम करने वाले, जो स्टेशन पे अलग अलग जगह पे जाके वहीं पे काउंसलिंग करना, वहीं पे कंसल्टिंग करके वहीं पे मेडिसिन देना, ताकि लोगों को क्लिनिक तक आने तक की, मतलब वो स्ट्रगल करो, क्लिनिक में जाओ, ये लंबी लाइन में बैठो, ये करने की जरूरत नहीं, इतना आसान उन्होंने वो काम किया। उसके पास कहते हैं प्लानिंग बहुत अच्छा था, लेकिन सपोर्टिंग हैंड बहुत कम मिले, उसको गाइड करने वाला कोई नहीं, वो अपने दिमाग से गाइड होता रहा, और उसको शनि हमेशा घुमा घुमा के ऊपर पोजीशन में लेके जाके नीचे फेंक देता था, पटक देता। हर 10 साल के बाद उसका बहुत बड़ा नुकसान। आज की तारीख में उसके पास सिर्फ एक ही गाड़ी है, 10 गाड़ियों में से कितनी गाड़ी बची रही? एक ही। अभी तक उस आदमी को एक ही तरीका है कि मैं इससे भी बड़ी गाड़ी लूंगा, मैं एम है कि मैं गाड़ी पे ही लोगों की सेवा करूंगा, पोजीशन वगैरह वगैरह सब। उसको हर किसी एस्ट्रोलॉजर ने बताया कि तुमको गाड़ियां लेके डूबेगी, वो भरोसा नहीं करता। और कॉन्फिडेंस नहीं, मैं गाड़ी और 10 गाड़ियां खड़ा कर सकता हूं, इतना मेरे अंदर कॉन्फिडेंस है। गाड़ी का कारक है शुक्र, और कॉन्फिडेंस का कारक है शनि। अगर शनि नीच तत्व का होता है कि सामने वाला अपने जी जान से आपको बताने की कोशिश करता है कि यहाँ पे मत जाओ, यहाँ से आपको धोखा है, फिर भी वो नहीं सुनेगा, क्योंकि शनि उसको सुनने ही नहीं देता। शनि पुल ऑन करके रखता है, छोड़ता नहीं। इस आदमी के फ्रेंड सर्कल की वजह से ये आदमी, जैसे भूल भुलैया होता है ना, उसको चढ़ाने वाले लोग मिल गए, ये चढ़ता चला जाता है। अगर उसको किसी ने डांट फटकार के बताया तो वो कहता है ये गलत है, ये जो मुझे प्यार से बता रहा ना यही सही है। जो प्यार से गला काटने वाले लोगों के पास उसका शरीर उसको लेके जाता है, वहीं पे उसका नुकसान करा देता है। लेकिन उसको हाँ, दूसरों का फायदा होता है, उसका फायदा अभी तक नहीं हुआ। आप यकीन नहीं करोगे कि इतना नाम कमाया हुआ आदमी, उसका खुद का अभी तक बॉम्बे में फ्लैट भी नहीं हुआ। सिर्फ मोबाइल एम्बुलेंस है 2-3, जो 2 डबड़ा बन के पड़ी हुई है, गैराज में लेने के लायक भी नहीं है, बेचने के भी लायक नहीं। एक गाड़ी है, अभी 8 दिन पहले उसका एक्सीडेंट हुआ शुक्रवार को, 57, जबकि मंगल के पीछे शनि है। अब मंगल सिंह राशि में है, कन्या राशि में शनि जा रहा है। आज की तारीख में शनि चंद्र एक साथ है। तो इस आदमी को आप बताइए, आप जानते हैं अच्छी तरह से एस्ट्रोलॉजी, आप क्या गाइड करेंगे? उनको गाड़ियां चलानी चाहिए, उनको इससे भी ज्यादा नई गाड़ी में इन्वेस्ट करना चाहिए, ब्रेन वॉश करना चाहिए, लेकिन ABCD, हाँ। तो इस तरह के नेचर होते हैं इंसान के कि प्लैनेट उनको बहका देता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं आपके आसपास जो आपको बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन प्लैनेट ऐसे लोगों से आपको तोड़ के लेके जाता है ताकि और भी खड्डे में वो जाना चाहिए। प्लैनेटरी सिस्टम इस तरह से वर्क करती है कि आपको पता भी नहीं होने देता कि आप मिसगाइड हो रहे हैं, है ना, या आप धोखा खा रहे हो, या फिर और आप डीपली इन फ्यूचर भी आप खड्डे में जाके गिरने वाले हो। क्योंकि शनि अभी भी 1.5 साल तक कन्या राशि में है। कन्या राशि यानी व्यापार, बुध गोचर में, और उस आदमी का धंधा क्या है? चलती फिरती गाड़ियों पे दवा बेचना। बुध उसका कारक है, वायु तत्व है ना। हाँ, बाद में मिलेगा नहीं, पूरा जाने के बाद यानी 2 साल के बाद तुला राशि में जब शनि आएगा
तब जाके उसकी पोजीशन थोड़ी अप में आएगी। लेकिन तब तक अगर इस आदमी ने गाड़ियों के चक्कर में से निकलने की कोशिश किया, जितनी भी पुरानी गाड़ियां हैं उसको हटा दिया, तो उसके नेगेटिव्स नहीं निकालेगा, तभी नहीं निकालेगा बताने का। तो इस तरह के केसेस हैं। आज मैंने ज्यादा स्टडी नहीं किया था, कुछ गिने चुने केसेस मैंने आपसे शेयर किए। अगर आपके पास भी ऐसे कुछ केसेस हैं कि जिनकी स्टडी की जा सकती है, जिनके ऊपर रिसर्च किया जा सकता है, तो आप प्लीज मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं।